भाई मैंने ये बात पहले भी बोली है कि मेरे गेम में प्रो प्लेयर्स आ जाएं, लेजेंडरी प्लेयर्स आ जाएं, लेकिन स्मार्ट प्लेयर्स कभी ना आए, क्योंकि एक बार को मैं प्रो और लेजेंडरी प्लेयर्स को तो हरा देता हूँ, लेकिन ये जो स्मार्ट प्लेयर्स होते हैं इनको हराना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि ये कभी हार ही नहीं मानते। अब आप लोग इस वीडियो क्लिप को पूरा देखो और मुझे कमेंट करके बताना कि आप लोग किस टाइप के प्लेयर हो, प्रो प्लेयर, लेजेंडरी प्लेयर या फिर इस बंदे की तरह स्मार्ट प्लेयर। तो कल मैं अपने एक दोस्त के साथ डुओ वर्सेस स्क्वाड खेल रहा था और मुझे किल करने के लिए बंदे नहीं मिल रहे थे, तो मैंने हिट लिस्ट लगा दी। और जब मैं इस हिट लिस्ट वाले बंदे को मारने के लिए इसके पास में आया तो इस बंदे की हिम्मत तो देखो भाई, ये बंदा सोलो डेयर लेके मेरे सामने से निकल गया और मैं इसका कुछ भी नहीं कर पाया। इसके बाद तो मैंने कसम खा ली थी कि अब तो कुछ भी हो जाए इस वाले बंदे को तो मैं मार के ही रहूंगा, और मैंने इसका पीछा करना शुरू कर दिया और रास्ते में मुझे बहुत सारे बंदे मिले जिनको मारने के लिए मेरा दोस्त तो उतर गया, लेकिन मैंने इस बंदे का पीछा नहीं छोड़ा कसम से भाई।